वास्तव न्यूज में स्वागत है सरदार बागल जिला जिला में आर एच वायती कांग्रेस के जाने माने एक नेता और एम का निधन होने पर अब वहां पर उनकी अंतिम संस्कार जिले में जिस गांव में पैदा हो गए उसी गांव में उनकी अंतिम संस्कार अब होने लग गया है ताकि यहां पर कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धराम जी ने आकर दुख जताए और इतने ढेर सारे हजारों संख्या में लोग यहाँ पर टूट पड़े ताकि उनके चाहने वाले तो यहाँ पर पुलिस प्रशासन भी आकर अपनी कर्तव्य तिरंगा से चले गए यी अब उनकी जो दुख में सारे चाहने वाले अब बहुत सारे लोग हैं मगर सबसे पहले जिस गांव में एक छोटे से गांव में रहकर अब इतना बड़ा नाम लिया जाता है तो कितनी मेहनत लगाई हुई है ताकि यहाँ पर एमएलए बनने के लिए एक लीडर बनने के लिए आज का वो जमाना है ताकि कार्पोरेटर बनना किसी पंचायत का मेंबर बनना भी आपके जमाने में इतना मुश्किल है मगर एक छोटे से से गांव लेकर इतना बड़ा नाम आप करते हैं तो नीति तो वाकई ही जरूरी मानना पड़ेगा ताकि बहुत सारे यहाँ पर लीडर्स कांग्रेस के लीडर और इनके चाहने वाले बहुत सारे लीडर्स यहाँ पर इनके जो गांव में जो अंतिम संस्कार के वक्त आकर दुख जताए ताकि बहुत ही तजुर्बेदार लीडर थे कांग्रेस में ताकि ऐसे कहने लग गए दिन और भी मजबूत होते तो आज मुख्यमंत्री का इनको ही शायद सीट मिलना था तो लोग ऐसे भी कहने लग गए यहाँ पर ताकि दुख जताते जताते आज उन्हें तो इस दुनिया में नहीं रहे मगर इस दुनिया की तो और बात है मगर किसी के बीच ना रहे वो मगर उनके नाम उनकी याद आज जिन्होंने भी वो किया है आज उनकी याद और छोड़कर सबके बीच अब चले गए। मगर लोग तो इतनी दुख जताने लगे, ताकि ये, ये थे तब भी ऐसे ही थे जब वो माजी एम एल ए बन गए सबके साथ ऐसे ही थे हर सुख दुख में लोगों के साथ रहने वाले आज वो लीडर हमारे बीच ना रहे आज लोग बड़ी तादाद से आकर यहाँ पर में दुख जताने लग गए तो आइए देखेंगे एक रिपोर्ट में

மாதிரி பயன் நல்ல ಕೆಳಕನ ರಾಮಯ್ಯ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಇದು ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಅವರು ಎರಡು ಮೂರು ಸಲಗ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ಭೇಟಿ ಕೊಟ್ಟು ಮಕ್ಕಳ ಆಕ್ರಮವನ್ನು ನೋಡಿ ಭೇಟಿ ಅಂತಕ್ಕಂಥವರು ನಿಷ್ಠೆ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆ ನನಗೆ ಲಾಯಲ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಳಕಲ್ ಅಧಿಕಾರಿ ನನಗೆ ವೈಯಕ್ತಿಕ ನಷ್ಟವಾಗಿದೆ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮಾತಿಗಳನ್ನು ಎಚ್ ವೈ ಮೇಟಿಲ್ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಗೌರವ ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದೆ ಎಲ್ಲರೂ ಎದ್ದು ನಿಂತು ಗೌರವ ಸೂಚಿಸಬೇಕು ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಪೊಲೀಸ್ ಬ್ಯಾಂಡ್ಗಳಿಗೆ ರಾಷ್ಟ್ರಗೀತೆ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ सलमान एच वेठीर रिखा इचम कर एकडे हिंदुत्व करो गलती गिरी ನಾನು ಎಂಬತ್ತ ಮೂರಲ್ಲಿ ಎಲ್ ಎ ಆದಾಗ ಪರಿಚಯ ಆಯಿತು ಅವತ್ತಿಂದ ಇವತ್ತೂರಿಗೆ ನಿನ್ನೆಯವರೆಗೆ ನನ್ನ ಒಡನಾಟದಲ್ಲಿ ತಂತ್ರವರು ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ಏನು ತೀರ್ಮಾನಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತೇನೆ ಆ ತೀರ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಅವ್ರು ಯಾವಾಗಲೂ ಬದಲಾಗಿರ್ತೀವಿ ನಾನು ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಜನತಾದಳದಲ್ಲಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸೇರಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಕೂಡ ನನ್ನನ್ನು ಅನುಸರಿಸ್ತಾ ಇದ್ರು ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿ ಇದ್ದಾಗಲೂ ನಾನು ಹೇಳೋದಾಗ ಕೇಳ್ತಿದ್ರು ಜನತಾದಳದಲ್ಲಿದ್ದಾಗಲೂ ಕೂಡ ಹೇಳೋದಾಗ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು ಆಮೇಲೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸೇರಿದಾಗಲೂ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು ಐಂದ್ರೂ ಕೂಡ ಕೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು ಐಂದ ಒಂದು ರಾಜಕೀಯ ಪಾರ್ಟಿ ಅಲ್ಲ